नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं सुरेंद्र प्लम्बर और आप देख रहे हैं मेरा चैनल प्लम्बर वीडियो। दोस्तों, आपने टॉयलेट बाथरूम अलग अलग तो देखे होंगे, किचन भी आप अलग ही देखा होगा, लेकिन यहाँ पर मैं दोस्तों अलग ही आपको कुछ नज़ारा देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको किचन के अंदर ही टॉयलेट मिलेगा दोस्तों। टॉयलेट और किचन को अटैच कर दिया गया है दोस्तों, ज्वाइंट कर दिया गया है। किचन के अंदर ही यहाँ पर टॉयलेट सीट लगा दी गई है दोस्तों। आप जैसा कि देख रहे हो, यहाँ पर किचन का फर्नीचर स्लैब बनी हुई है और इसके नीचे जो आप देख रहे हो ये टॉयलेट सीट बनी हुई है दोस्तों। और इसके ऊपर फ्लश टैंक और टॉयलेट क्लीनर वगैरह सब रखे हुए हैं। और इधर स्लैब पर कुकर वगैरह, गैस चूल्हा सब आपको दिखाई देगा। फर्नीचर भी लगा है दोस्तों, यानी किचन के अंदर ही ये टॉयलेट सीट, देसी इंडियन टॉयलेट सीट लगा दी गई है दोस्तों। ये पता नहीं यहाँ पर जगह की कमी है या बाय मिस्टेक है या प्लम्बिंग मिस्टेक है दोस्तों। ये देख के कुछ आपको अजीब सा ही लगेगा, तो इस पे आप कमेंट ज़रूर करना दोस्तों। ऐसे ही हमने तो पहली बार देखा है दोस्तों कि ऐसा कुछ होता नहीं है कि जहाँ पर हम खाना बनाते हैं और वहीं पे हम पोटी का भी प्रोग्राम, ये गलत सही नहीं लगता दोस्तों। यहाँ पर ये अलग अलग होता है, लेकिन यहाँ पर किचन के अंदर ही ये सीट लगा दी गई है। जैसा कि आप देख रहे हो, किचन के अंदर ये फंक्शन, यहीं पे खाना बनाना और यहीं पे ऐसा कैसा लगेगा दोस्तों, कमेंट ज़रूर करना। धन्यवाद।